पंजी बम दी बम दिगा बम दिगी दिगी बम बम ओ डिगी डम बायर दिगी टोंगनी। इधर आ भाईजान बंदे हेल्प। I'm being surrounded. मेरी तरफ बंदा। ये ले पट्टा से नॉक। ये आप हो? हटो हटो यहाँ से, हटो बंदे आएंगे। ऊपर आ रहा है, ऊपर आ रहा है। ये ले बट्टा। ये वो दीवार के पास किसने मारा इसको? मैंने मारा। इसके बंदे हैं, इसके एक बंदे को यहाँ पे मैंने मारा था। ऐसा दिया था ना कान के नीचे। दोबारा है, दोबारा है। वो छत पे खड़ा है, छत पे खड़ा है। रुको रुको, इसको मैंने पहले भी हेडशॉट दिया था। रुको तेरी तेरी। Mark the location. ओ भाई इधर से तो हटो। रुको रुको, इसको नेड मारते हैं। रश मश कोई नहीं करेगा। जमील भाई आप अपना माइक खोलो ताकि मैं इनको इंस्ट्रक्शन दे सकूं। आप इनको बोलो बोलो रश कोई नहीं करेगा। रश कोई नहीं करेगा। तब मामूलो खामोश बैठने का। अभी आ जाओ। लड़ाई किसी ने नहीं करनी। ये ले नॉक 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 नॉक। अभी पुश जल्दी जल्दी जल्दी। ओ भाई एक और का फायरिंग भी आया था। जल्दी आ जाओ, मैंने नॉक किया है। और नहीं और नहीं मामू नहीं, मुझे लगा नहीं। और इनको इनमें से किसी एक को तो मैंने ऐसा हेडशॉट दिया ना, जिंदगी भर याद रखना है। ये तो गाड़ी है। बंदा बंदा दिखाओ। ये बंदा इधर इधर है, इधर है, इधर है। ये यार ऐसे मारा, ऐसे मारते हैं यार। मैंने मारा इसको। पीछे से बंदा आ रहा है, पीछे से बंदा आ रहा है। इनको मैं देखता हूँ, पीछे से बंदा आ रहा है। उनको देखो, पीछे से आएगा एक नंगा पुंगू। नंगू पुंगू एक आएगा। Mark the location. पीछे से आएगा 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 आएगा। अबे इसको लगी कार 98। पीछे वाला बंदा रीलोडिंग हो जाए। M4 इन लोगों ने गुस्सा दिला दिया। अबे 3 बंदे। अबे मेरा सक्सेस। कोई इसको और भी मार रहा है। एक बंदा रहता है।
इस पत्थर के पीछे जलील बंदा। Enemies ahead. ऐसे थोड़ी ना होता है, ऐसे थोड़ी ना, ऐसे थोड़ी होगा यार। आओगे और मुंह उठा के मार के चले जाओगे। गाइस पहली बार 5 किल के साथ चिकन डिनर किया। वैसे तो होते 10, 11, 12, 13, 14, 15, क्योंकि ये जो टीम में